हाँ जी रौनक। गाइस मैं हूँ रौनक। हम जा रहे हैं एक रिजॉर्ट, पहाड़ों के ऊपर जंगलों के पार। देखो हम जा रहे हैं रिजॉर्ट यार। रंग काला मेरा रंग काला, मुझे मने की तेरा रंग काला तेरा रंग काला तेरा रंग काला। तो अब हम आ चुके हैं ये राजा जी हवेली। मेरी बहन को बहुत जोर से भूख लग रही थी, तो हम खाने आए हैं यहाँ का खाना। और हमने सुना है यहाँ का खाना बहुत पॉपुलर है। आइए टेस्ट करते हैं। गाइस तो हम आ चुके हैं जो हमने रिजॉर्ट बुक किया था। मैंने डिनर कर लिया और बटर स्कॉच आइसक्रीम भी खा ली, बहुत बढ़िया। और अब हम झूले झूल रहे हैं। आइए ये सारी जो वीडियो बनाएंगे हम। ये गाइस आपका भाई आ गया और ये देखिए एक्टिविटीज। अब और भी आपको बहुत कुछ दिखाते हैं। आइए आइए भाई। यहाँ पर पार्टी हो रही है, मतलब आज नाइट पार्टी थी, इधर हुई है। हमने पार्टी ज्वाइन कर ली, अब यहाँ पर होता है। गाइस तो अब हम जा रहे हैं पूल। अब आपको पूल दिखाते हैं। अभी रात इसलिए वो बंद हो गया है, लेकिन आपको पूरा दिखेंगे। अभी हमारे कैमरा मैन व्यू दिखाओ सबको। आ जाओ गाइस, ये रहा पूल। ये 4 फीट उधर 2 फीट। यहाँ पर आप बैठकर वीडियो बना सकते हो यहाँ, और आईडी कैमरा में गाइस यहाँ पर आप जंपिंग झपाक भी कर सकते हो। अब आओ, अब नहाने के बाद आपकी बॉडी हो जाती है गंदी, तो ये रहा सीकर, इसको पीछे करो, आगे करो, यहाँ पर लेट जाओ, धूप आएगी सूख जाओ, धूप का मजा। ये रहा 2 फीट वाला। इनके पास ज्यादा पैसा नहीं था इसलिए उन्होंने छोटा सा बना दिया। वो देखो कितना बड़ा बनाया। अब हम करेंगे ऊपर। ये हमारा ये वाला ये हम याद में हमको लेकर जाएगा। चल चल इंट्रो इंट्रोडक्शन दे। ये है मेरा भाई, मेरी भाभी का बेटा, ओ मेरी भाभी का भतीजा। ये मेरा सबसे बढ़िया दोस्त है और ये एनिमल लवर है। इसका नाम है हर्ष जैन। शक्ल देख लो। हाय तो बोलो। हेलो चश्मीर। चल चश्मीर। ऊपर आकर आपको नजारा दिखाएंगे। ये देखिए यहाँ पर अभी आप इनसे पूछिए। यहाँ पर एक बिल्ली आई थी, इनसे पूछिए। ये एनिमल लवर है, यहाँ पर आ गए, इनसे पूछिए। अरे जैन बताइए। यस, यहाँ पे 2 बिल्ली आई थी और एक सुबह और एक अभी आई। तो गाइस अभी हम नीचे चलते हैं, वो दिखाइए ब्लॉग। तो गाइस अभी हम आपको सुबह रिपोर्ट करेंगे। अभी के लिए बाय। ये एक मंदिर है तो जूते पहन के। और ये देखिए मेरा आज का आउटफिट। कमेंट में बताइए मंदिर को।
गाइस आपकी तो बहुत अच्छी होली बनी होगी, लेकिन स्टार्टिंग से करो। गुड मॉर्निंग गाइस। गाइस मेरे को ये जानकर बहुत खुशी होगी अगर आप मेरे को कमेंट में बताएं कि आपकी कैसी होली बनी है, हैप्पी या ठीक ठाक, क्योंकि हमारे तो गाइस धमाल हो गया होली पे। कैमरामैन को देखो, कैमरामैन ने भाग पे अपना पैर चढ़वाया था। ये मेरा भाई, अब इनको मेरे को साथ साथ लेकर चलना पड़ेगा। आगे का व्यू दिखा दो। ये आपको व्यू दिखाते रहेंगे। पार्क की स्लाइड, पूल, स्विमिंग पूल, और वो साथ में है रेस्टोरेंट। प्लेग्राउंड में बड़ी से मानते हैं। हाँ जिसमें झूले लगे। ये देखो सिलेंडर। नहीं मनी भैया हमारे रेस्टोरेंट के एक और बेटा इसके अंदर चले। नहीं घास में लग जाएगी। ये दिखा दे चिड़ियों का ऐसे जा। ये बिल्ली देखो, बिल्ली गाइस। और बोले जहाँ पर बता रखा है कौन सी बर्ड है, पहले बिल्ली को तरफ प्यार करती है। मेरे को कहा बिल्ली बेचारी बीमार है आज। चलो और बर्ड देखो यहाँ पर कौन सा, और बर्ड के भी नाम दे रखे हैं। हमारे रिजॉर्ट का नाम है पाम सिटी, बहुत अच्छा रिजॉर्ट है। प्यारी प्यारी बिल्लियाँ बस कॉलेज करेंगे। हेलो नमस्ते सुप्रभात, मेरा नाम है पीहू, मैं रौनक की बहन हूँ। और आपको पता है मेरी बेटी का पैर टूट गया है, इसलिए वो व्हील चेयर से चल रहे हैं। जो हमारे कैमरामैन है मेरे साहिल भैया, उनके पैर में बहुत चोट आई है, इसलिए आप प्लीज सपोर्ट चाहिए और भगवान से प्रार्थना करिए कि उनका पैर ठीक हो जाए। कितना बड़ा मरीज हुआ है। मेरे को कुछ ऐसा नहीं हुआ। कैमरामैन का पैर दिखाइए जरा। तूने भी कैमरामैन बना दिया मुझे। ये देखिए मेरे भाई, ये भी मेरा भाई है। इसका नाम क्या है? नाम बता, अपना इंट्रो दे। आगे आपका निकनेम क्या है? चिंटू। आगे कुछ नहीं है? नहीं। आप किस चीज के लिए जाने जाते हो? वो आपको कुछ बोल रहा था। वेले हो? अरे आप किस चीज के लिए जाने जाते हो? मैं ब्लॉगिंग के लिए। आप किस चीज के लिए जाने जाते हो? इधर आओ। और फोटो शूट के लिए। आओ भाई बताओ आप किस चीज के लिए जाने जाते हो? हेलो हेलो ये देखो आपका डायलॉग आ गया। मेरा डायलॉग स्टोरी कौन? ये देखिए, ये मेरी बहन है। देखिए वो तो और सब लोग करता है।
हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आपको बताना चाहती थी पर मैं बता नहीं पाई थी उस समय कि आज हमारी ट्रिप का लास्ट दिन था और अभी हम हमारे कैमरामैन यानी कि मैं अपने भाई के घर पहुंच चुकी हूँ। तो ये उनका घर है, ठीक है। और आपको पिछले सीन की एक बात बतानी थी, जो रौनक बोल रहा था ना, जो मतलब वीर जी उससे पूछ रहे थे कि आपको लोग किस चीज़ के लिए जानते हैं, तो मैं बताती हूँ उसको लोग किस चीज़ के लिए जानते हैं। उसको लोग जानते हैं खाने के लिए, कूदने के लिए। तो यही तो जवाब, और आशा करूंगी कि आप मेरे वीर जी के लिए दुआ मांगोगे। 1 लाइक इज इक्वल टू 1 प्रेयर।